तो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है। उम्मीद करता Dirty हूँ खैरियत से time. होगी। मेरा नाम है उसामा अबीब और आप देख रहे हैं उसामा व्लॉग। तो ईद की छुट्टियां हो गई हैं ख़त्म, वापस आ चुका हूँ काम पे। ठीक है, अभी सुबह का टाइम है, अभी अभी उठा हूँ और ये वास्कट निकाली है पांडा मार्ट की, सही है, पांडा की सॉरी। और ये ड्रेस है मेरा, शर्ट है और साथ में पैंट है, दोनों निकाली हैं। मैंने कहा चलो काम पे जाने से पहले ना थोड़ा सा बंदा फ्रेश अप हो जाए। तो फ्रेश अप होना मतलब नहाने को बोलते हैं, बबल को नहीं, सही है ना। और ये अभी चेंज होने लगा है, ये चेक करो, चेंज कर लिया है, सही है, नहा भी लिया है। और ये अब मुंह पूंछ रहा हूँ। मैंने कहा यार ज़रा अच्छा बंदा लगता है। और ये चेकअप कर रहा हूँ यार, कोई सही सही है ना, कोई बाल जाल, कंघी नहीं थी, मिली नहीं थी, इस वजह से हाथ से ही कंघी फेरी है। और ये बैठ चुका हूँ जी अब शूज़ पहनने, और नीचे वो पांडा का डिब्बा पड़ा हुआ है ड्यूटी का। तुम्हें पता है यार ड्यूटी कितनी सख्त होती है। तो ये फुल तैयारी श्यारी कर ली है, सही है, बास्केट चेक कर लो, एनक शनक लग गई है। और हाथ में वो क्या बोलते हैं उसे, ग्लव्स भी पहन लिए, पैरों पे शूज़ हैं। ठीक है, अभी निकलते हैं काम पर। ठीक है, चलो अब अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं, काम की तरफ आते हैं। तो अभी ये बोलते हैं, क्या उसे बोलते हैं यार, गिराज, गिराज में मोटरसाइकिल खड़ा हुआ है, अपना बाइक है, सही है। और चेक करो यार, लुक चेक करो, सिर्फ ऐसे समझ आती है जैसे हैवी बाइक है, मज़ा ही आ गया। 2373, हाय हाय, चस तो आई होगी बाइक देख कर। साथ में साइकिल है सीबी की। और दरवाज़ा खोलते हैं जी, अब पुला पुला क्या बोलते हैं उसे, आहिस्ता आहिस्ता निकलते हैं। ठीक है, तो ये डिब्बा चेक करो। और बाइक मैंने बाहर निकाल दिया था और जल्दी से गया हूँ, डिब्बा भूल गया था ऊपर। दरवाज़ा खोला है, थोड़ा सा स्लो मो चेक करो यार, स्लो मो सिर्फ चेक करो। और डिब्बा मेरा दिल था इसी गाड़ी में, ये जो नहीं खड़ी हुई है होंडा सिविक, इसके ऊपर बांध देता हूँ, लेकिन मैंने कहा ये ना हो कोई मारे आके, तो इससे बेहतर अपने बाइक पर ही बांध देता हूँ। सही है, ये चेक करो जिधर रहते हैं, सही है, आसपास गाड़ियाँ हैं, मौसम चेक करो। और ये थोड़ी देर तकरीबन 5 से 7 मिनट लगे हैं और मैंने डिब्बा अपने बाइक पे बांध दिया। ये आप देख रहे होगे टैंकी का जो ढक्कन है उसके ऊपर शापर है, सही है। ये पूरी कहानी है। ये आप नाला देख रहे हो, उस दिन बारिश हुई थी तो बाइक को नीचे खड़ा किया था रात को, तो सारा पानी बाइक की टैंकी में चला गया था। इस वजह से उसके ऊपर शॉपर मैंने कवर कर लिया यार, अगर बारिश होती है तो कोई फ़र्क ना पड़े। ठीक है, समझ तो गए होगे। ठीक है, ये हम आ चुके हैं, उस दिन बड़ा जलील हुआ था इसलिए सर को हलाया। अब बाइक हमारा स्टार्ट होने लगा है, सिर्फ आप अब इसकी आवाज़ चेक करो, सॉरी आवाज़ चेक करो। आवाज़ तो नहीं चेक करनी थी, हारन चेक करो, हारन, सिर्फ हारन इसका चेक करो। तो बाबा जी कैसा दिया, चस तो आई होगी हारन सुन के हैं। तो अभी मैं पहुंच चुका हूँ बैरिया टाउन, इस्लामाबाद में, जिधर मैं ड्यूटी करता हूँ, सही है। अब रोड शोड चेक करो और मज़ा ही आ जाता है यार, बैरिया में काम करके ना मज़ा ही आ जाता है। रोड चेक करो, साफ़ सुथरे आपको रोड नज़र आएंगे, माहौल भी बहुत ही खूबसूरत है। ठीक है, मज़ा ही आ जाता है। तो अभी टाइम हो गया है हमारे नाश्ते का। ठीक है, ये सामने आप चेक कर सकते हो, जायका होटल है। और मैंने ऑर्डर दिया था सब्ज़ी का, जिसमें आलू और गाजर थे, सही है, साथ में वो चटनी भी है और सलाद भी है। वो खा के फिर मैंने कहा यार नाश्ते के साथ चाय ना हो तो चस नहीं है, तो चाय मंगवाई है। ठीक है, थोड़ी सी उल्टी हो गई है, लेकिन आप चेक कर लेना, सही कर लेना। ठीक है, अभी हो गया हमारे छुट्टी का टाइम, सही है, बैग लगाया है पांडा वाला और हम चले हैं जी घर। ठीक है, तकरीबन 6 से 7 घंटे मेरी ड्यूटी थी और ड्यूटी करके हम बाबा जी आ चुके हैं वापस। और तनख्वाह मिली थी, हमारे हफ्ते बाद इनकम आती है, वो पेमेंट क्या बोलते हैं यार उसे, तो हफ्ते बाद आई है तनख्वाह हमारी। तो इसको ज़रा मैंने कहा निकाल के बेड पे बैठ के ना ज़रा इसको गिनने का मज़ा ही अपना है। तो यार चासी आ जाती है पूरा हफ्ता काम करके ना, तो एक दिन के लिए मज़ा आ जाता है जब तनख्वाह आती है। तो सब दोस्तों से यार गुजारिश है, जो भी मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर, शेयर कर दो और कमेंट कर दो। हम बहुत मेहनत होती है इस काम में। ठीक है, तो आपका एक लाइक आपको कुछ नहीं देगा, लेकिन हमारी ज़िंदगी संवार देता है। ठीक है, तो यार लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। खुश रहो, आबाद रहो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।